सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको कफ विद स्ट्रेंज प्रॉपर्टीज के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा और उसके बाद मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि कफ के साथ होने वाली कुछ अजीबोगरीब जो ख्वाहिश होती हैं उसमें पेशेंट को कवर अप करने के लिए बहुत अच्छा रोल प्ले करती हैं। इन दोस्तों सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों कफ जिसे हम खांसी भी कहते हैं ये एक साइन होता है। इन दोस्तों ये एक डिजीज नहीं होती, ये एक साइन होता है दोस्तों जो जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक हिस्सा है। इन दोस्तों ये एक ऐसा साइन है जो कि जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक पार्ट होता है। दोस्तों ये सांस की नाली से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मवाद जैसे टॉक्सिन वगैरह को जिस्म से निकालने का एक अमल होता है। इन दोस्तों जो कफ होता है ये एक साइन होता है, ये एक डिजीज नहीं होती। दोस्तों इस कफ के जरिए हमारी जो सांस की नाली होती है इसके जरिए से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मादे जिसे हम टॉक्सिन कहते हैं उसको जिस्म से निकालने का ये एक अमल होता है। दोस्तों जो कफ होता है ये खुद एक डिजीज नहीं होती बल्कि ये मुख्तलिफ डिजीज की कुछ अलामत जो है ना वो हो सकती है। इन दोस्तों इस कंडीशन को हम कफ कहते हैं। अब मैं आपको कफ विद स्ट्रेंज प्रॉपर्टीज के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। इन दोस्तों इसमें जो पेशेंट होता है उसको कफ होती है लेकिन कफ के पीछे जो रीजन होती है उसमें आम नजला या फिर जुकाम जैसी कंडीशन नहीं होती। यदि इंसान को कफ है तो उसमें नजला भी नहीं होगा और जुकाम भी नहीं होगा, लेकिन उसमें कुछ गैर मामूली ख्वाहिश जो है ना वो देखने को मिलती हैं। तो इसमें सबसे पहली जो मोस्ट इंपोर्टेंट पेशेंट को सिम्टम देखने को मिलता है कफ के साथ वो होता है कि पेशेंट को जो उसका स्पुटम होता है उसमें एक कोल्डनेस जो है ना वो देखने को मिलती है। यानी जब भी इंसान को कफ होती है और पेशेंट स्पुटम बाहर निकालता है तो उसमें जो स्पुटम होता है पेशेंट को वो बहुत ठंडा जो है ना वो मालूम होता है। तो इसकी ये एक बहुत ही मखसूस प्रॉपर्टीज होती है कफ की। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी होती है जो कफ के साथ पेशेंट को कभी कभार जो है ना वो महसूस की जाती है, उसमें पेशेंट को ऐसा महसूस होता है कि जो उसकी जो हवा की नालियां होती हैं, जो ब्रोंकाई होती हैं, वो हमेशा जो है ना वो धुएं से भरी हुई पेशेंट को मालूम होती है। और पेशेंट जब भी कुछ चीज निकालने की बार बार कोशिश करता है तो उससे वो चीज निकलती नहीं है, लेकिन पेशेंट को इस तरह का सेंसेशन महसूस होता है कि उसका जो लंग्स है, उसके जो ब्रोंकाई होते हैं उनके वो हवा से जो है ना वो फील होते हैं। यानी पेशेंट को इस तरह का सेंसेशन जो है ना वो महसूस होता है कि पेशेंट के जो लंग्स है, जो एयरवेज हैं, उनमें हवा जो है ना वो भरी होती है। तो इस तरह का सेंसेशन जो है ना वो पेशेंट को मालूम होता है। मालूम हो या स्पुटम है उसमें कोल्डनेस जो है ना महसूस हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन क्रोलियम बहुत ही अच्छा वर्क करती है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो पेशेंट को महसूस होती है, ऐसा महसूस होता है